ठीक है ना, तो मेरा रंग दिखाते हैं। अब ये इसको देखो, तो हमने नया जो ये 3 दिनों से बाहर का मुँह मारते बच्चे, इसको कल बनाएंगे मर्चियों वाली स्वीट चटनी, उसको मुँह में 3 डालेंगे ताकि हाथ में इसको होगा। आधा किलो प्याज, पाव मिर्ची, अदरक, लहसुन, पुदीना, बस थोड़ा दो